हेलो दोस्तों, पिया स्टडी ब्लॉग में आप सबका स्वागत है। चलिए आज हम मौसम के बारे में बताएंगे। देखिए कितना अच्छा सुहाना मौसम है भाई। बारिश का मौसम है, बहुत अच्छा नज़ारा है। ठंडा ठंडा हवा बह रहा है। देखिए भाई कितना अच्छा नज़ारा है। बादल, बहुत काला बादल लगा है। देखिए कितना अच्छा मौसम है। देखिए भाई बादल लगा है लेकिन बारिश अभी नहीं आया है। लगभग 5 मिनट से 10 मिनट में बारिश भी आएगा। देखिए बादल बहुत लगा है। तो इसी के साथ हम वीडियो का एंड करते हैं। अगले ब्लॉग में मिलेंगे। देखिए मौसम बताइए आप लोग कमेंट में कैसा लगा। चलिए बाय बाय।